દિયોદરના ઇન્ડો ફાર્મ શોરૂમ માંથી ત્રણ ટ્રેક્ટરની ચોરી કરનાર ત્રણ ઝડપાયા એકનું મોત ચોર ટોળકિયા મોડી રાત્રે અલ્ટો ગાડીમાં આવી ટ્રેક્ટરમાં ડીઝલ નાખી ટ્રેક્ટર ઉઠાવી ગયા હતા બે ટ્રેક્ટર મળી આવ્યા છે દિયોદર હાઇવે વિસ્તાર પર આવેલ રામધણી ટ્રેક્ટર શોરૂમમાંથી શનિવારના રાત્રિના સમયે કોઈ અજાણે એ સમયે ત્રણ ટ્રેક્ટરની ચોરી કરી પાયેલ પલાયત થઈ જતાં પોલીસે કાર્યવાહી હાથ ધરી હતી દિયોદર પોલીસને મોટી સફળતા મળી છે પોલીસે ગણતરીના જ કલાકોમાં બે ટ્રેક્ટર સહિત ત્રણેય સમયને ઝડપી લીધા છે જેમાં એક આરોપી રાબરૂ બચાવવા માટે કેનાલમાં છલાંગ લગાવી આપઘાત કરી દીધો હોવાનું બહાર આવ્યું છે સ્ટોરી રિપોર્ટ બાય દિલીપસિંહ રાજપૂત બનાસકાંઠા सुबह सुबह को हमारे पास फरियादी मेराज भाई नागजी भाई रबारी इन्होंने आके दिदर पुलिस स्टेशन में एक दी कि उनका रामादिनी ट्रैक्टर्स करके ट्रैक्टर में एक ट्रैक्टर की शॉप है वहाँ से तीन ट्रैक्टर उनके चोरी हुए ऐसे उन्होंने आके फरियाद दी पुलिस ने तत्काल एक फरियाद दाखिल करके उस पर तपास करना शुरू किया तो सबसे पहले वहाँ पे बाजू के शॉप में से जो सी में हमें एक आल्टो गाड़ी दिखाई दी और जिसमें हमें ह्यूमन सोर्सेज से पता चला कि आल्टो गाड़ी में से एक आदमी उतरता है वो आदमी अरविंद वीरचंद ठाकुर ऐसे नाम का इंसान है पुलिस ने तुरंत ही अपने बाकी सोर्सेस से कंफर्म करते हुए अरविंद वीरचंद ठाकुर को जब जाके अरेस्ट की तो इन्होंने बताया कि इनका ये सारा का सारा प्लान एक सागर रबारी नाम के इंसान ने जो जाड़ा गया है उनका ये मास्टर प्लान था जिसमें उन्होंने सामने वाले पक्ष को ऐसे बताया कि मेरी खुद की एक डीलरशिप है दिदर में और मैं आपको बहुत ही कम रेट में ट्रैक्टर दिलवा सकता हूँ इस बात को उन्होंने सामने वाले को झांसा देते हुए इन्होंने ये प्लान रचा था जिसमें जिस दिन एक्चुअल चोरी हुई थी वो एक तारीख की रात को चोरी हुई थी उस चोरी में टोटल चार लोग आए थे जिसमें सागर खुद एक मास्टर था दूसरे अरविंद भाई विरचंद भाई ठाकुर जयंती भाई परमार और मनोज कुमार उर्फे मेतू जी ये चार लोगों ने आके यहाँ पे गुना को अंजाम दिया था पुलिस ने जब आके तपास शुरू किया तो पुलिस ने जाड़ा में जाके जो उसका मास्टरमाइंड सागर जबारी था उनके घर में जाके पूछपरछ की तो तब सागर घर पे नहीं मिले उनके घर वालों ने उनसे पूछा कि सागर आपको पुलिस ढूंढने के लिए आई है चोरी के बनाव के बाबत तो आ, उन्हें शायद ये बात की भनक लग गई होगी कि पुलिस किसी आ, चोरी के गुना में शायद मैं एक्सपोज हो जाऊंगा या फिर मैं पकड़ा जाऊंगा तो इस डर से उन्होंने कैनाल में कूद के आत्महत्या भी कर दी रिगार्डिंग जिसके रिगार्डिंग तीन तारीख को दिदर पुलिस स्टेशन में ए डी भी दाखिल हुई है एक्सीडेंटल डेथ दाखिल हो चुकी है बाकी आज दिन तक पुलिस ने टोटल लगभग दस लाख का मुद्दा माल जब्त किया है जिसमें दो ट्रैक्टर तीन में से जो दो ट्रैक्टर पुलिस को मिल गए हैं एक ट्रैक्टर हालत में पाया गया कैनाल के पास और एक खिमाना गांव से दूसरा ट्रैक्टर ही करके किया गया और गुना में जिस आल्टो का यूज हुआ था जिस रेकी के लिए यूज किया गया था और जिसके आधार पर आगे चोरी को अंजाम दिया गया था वो आल्टो गाड़ी भी पुलिस ने कब्जे कब्जे कर ली है और थ्री ट्रैक्टर कहाँ पे है उसका अभी तपास शुरू है और कितने लोग इसमें और शामिल हो सकते हैं किन किन लोगों ने ट्रैक्टर खरीदा और आगे कहाँ कहाँ पे इसकी कड़ी जुड़ी है जिसका तपास अभी शुरू है दिवधर पुलिस स्टेशन में मा मोटर ड्राइविंग सेफ एंड श्योर ड्राइविंग ड्राइविंग एक शोक साथ आपकी मोटी जवाबदारी पर है અમારા ઇન્સ્ટ્રક્ટર દ્વારા સચોટ અને સરળ માર્ગદર્શન આપની રોજની તાલીમની માહિતી મેળવીને શો શું અધુરાશ છે એના ઉપર પૂરું ફોકસ કરાય છે